सर्दियों का मौसम आते ही बर्ड्स के शौकीन अपने बर्ड्स की वजह से बहुत परेशान होना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि सर्दियों का मौसम एक तो ब्रीड का मौसम होता है और साथ ही साथ बीमारियों का मौसम भी होता है, क्योंकि इसमें बर्ड्स को बहुत ज़्यादा बीमारियां लगती हैं। सर्दी की वजह से बर्ड्स मर भी जाते हैं। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में, जो कि बर्ड्स को होती है, मगर बहुत सारे दोस्त इसको नहीं जानते कि ये खांसी है या कौन सी बीमारी है। आज हम बात करेंगे इनकी अलामात पर कि हमें कैसे पता लगेगा कि हमारे बर्ड्स को खांसी है, इनकी वजूहात पर कि किन वजूहात की वजह से बर्ड्स को खांसी हो सकती है, और इनके इलाज पे बात करेंगे कि किस तरह अपने बर्ड्स को हम खांसी से बचा सकते हैं और कैसे उसका इलाज कर सकते हैं अगर उन्हें खांसी हो जाए। तो चलिए देखते रहिए ये वीडियो। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि उनको मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, ताकि बर्ड्स की कोई भी मालूमाती वीडियो उनसे मिस ना हो। तो चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। तो चलिए बात करते हैं कि परिंदों में खांसी जो है इसकी अलामात क्या क्या है। आपको कैसे पता लगेगा कि हमारे परिंदे को खांसी हो चुकी है। बाज़-औक़ात आपने देखा होगा कि परिंदे जब सांस लेते हैं तो इनमें से ची की आवाज़ें निकलती हैं, यानी कि इनके सीने में से आवाज़ें निकलती हैं। बाज़-औक़ात आपको ऐसे लगेगा कि जैसे वो छींके मार रहा है और इनको सांस लेने में दुश्वारी होती है। इसके साथ साथ कुछ बर्ड्स जो हैं वो बीमार भी हो जाते हैं, पर फैला के बैठ जाते हैं और उनमें बीमारी वाली सिम्टम भी आ जाती हैं। जब कभी भी आपका बर्ड छींके मार रहा होता है तो इसका मतलब है कि आपके बर्ड्स को खांसी लगी हुई है। ये तो थी अलामात। अब चलते हैं कि इनकी वजूहात, किन वजूहात की वजह से बर्ड्स को खांसी हो सकती है। क्योंकि सर्दियां आते ही आउटसाइड का टेम्परेचर बहुत कम होता है। अगर हम अपने केज का टेम्परेचर भी मेंटेन नहीं करते तो इसकी वजह से हमारे बर्ड्स को सर्दी लग सकती है, जिसकी वजह से वो खांसना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा केज के अंदर डायरेक्ट हवा का लगना बहुत ही ख़तरनाक होता है, क्योंकि सर्दियों में आपने देखा होगा कि सर्द हवाएं चलती हैं, जो कि बर्ड्स के लिए इंतहाई ख़तरनाक है, जिससे बर्ड्स बीमार हो जाते हैं, मर जाते हैं और उन्हें खांसी भी लग सकती है। इसलिए आप अपने बर्ड्स के केज को हमेशा प्लास्टिक शीट से कवर करके रखें। बाज़ दोस्तों ने अपने परिंदों के केजेस को कपड़े से ढका होता है, जो कि मुकम्मल तौर पर गलत है, क्योंकि कपड़े के अंदर से हवा गुजर सकती है और बर्ड्स के लिए इंतहाई ख़तरनाक होती है, जिससे केज का टेम्परेचर भी मेंटेन नहीं हो सकता और साथ ही साथ डायरेक्ट हवा बर्ड्स को लगने की वजह से उन्हें नज़ला, ज़ुकाम और खांसी और बुखार हो सकता है। अब अपने केजेस का टेम्परेचर हमेशा मेंटेन रखें। अपने केजेस में बल्ब लगाएं, हीटर लगाएं या कोई भी ऐसा जरिया जिसकी वजह से आपके बर्ड्स का केज गर्म रहे। बर्ड्स के केजेस में से रात को हमेशा पानी निकाल लिया करें, क्योंकि अगर वो पानी सुबह तक पड़ा रहे तो वो बहुत ठंडा हो जाता है और जब सुबह बर्ड्स उठते हैं तो रोशनी लगते ही वो पानी पीते हैं, क्योंकि सारी रात उन्होंने पानी नहीं पिया होता। ठंडे पानी को पीने की वजह से उन्हें खांसी, ज़ुकाम और बुखार हो सकता है। तो इसलिए हमेशा अपने बर्ड्स के केज से रात को पानी के बर्तन निकाल लिया करें और सुबह सवेरे उन्हें नीम गर्म पानी रख दिया करें, ताकि आपके बर्ड्स को ठंडक से कोई बीमारी ना लगे। सांस की नाली में मुख्तलिफ किस्म की इन्फेक्शन की वजह से भी बर्ड्स को खांसी हो सकती है, जैसे कि बैक्टीरियल, फंगल या वायरल इन्फेक्शन। इसके अलावा गर्दो गुबार की वजह से भी बर्ड्स को खांसी हो सकती है। अगर आपके बर्ड्स का केज ऐसी जगह पे पड़ा है जहां पे गर्दो गुबार ज़्यादा हो या वहां पे आपके किचन की स्मोक जाती हो, तो वहां पे भी आपके बर्ड्स को खांसी लग सकती है। मुख्तलिफ बर्ड्स को मुख्तलिफ चीज़ों से एलर्जी होती है। आपको खुद ही देखना होगा कि आपके बर्ड्स को किस चीज़ से एलर्जी है। बर्ड्स को गर्दो गुबार से, माइट्स की वजह से और इसके अलावा कोई ऐसी चीज़ें खा लेने की वजह से भी एलर्जी हो सकती है, जिसकी वजह से खांसी होती है। तो आप अपने बर्ड्स को हमेशा मॉनिटर करें, स्पेशली उन बर्ड्स को जिनको खांसी होती रहती है, कि उसकी वजह क्या है, किस वजह से आपके बर्ड्स को खांसी लगी है। हवा में नमी की कमी की वजह से बर्ड्स को खांसी हो सकती है। जब कभी भी हम अपने केजेस में हीटर का इस्तेमाल करते हैं टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए, तो इसके साथ साथ हवा में नमी की कमी भी बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से स्किन इन्फेक्शन और गले की इन्फेक्शन शुरू हो जाती है। बर्ड्स को खारिश लग जाती है
वो अपने स्किन को भी नोचना शुरू कर देते हैं, प्लकिंग भी करते हैं, और इसके साथ साथ उनको खांसी वगैरह भी शुरू हो जाती है। अपनी केजेस की नमी का खास ख्याल रखें, क्योंकि डेड इन शेल की एक खास वजह भी हवा में नमी की वजह ही है। अगर नमी कम हो तो तब भी डेड इन शेल होता है, और अगर मिकदार से ज़्यादा हो तो तब भी। इसके बारे में पूरी वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, तफसीलन वीडियो आप चैनल पे देख सकते हैं। ये तो थी खांसी की वजूहात के किन वजह से बर्ड्स को खांसी हो सकती है। अब चलते हैं इसके इलाज की तरफ। 2 किस्म के सिरप हैं, एक तूते स्याह और दूसरा हाइड्रालीन। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल सकते हैं, या इसके अलावा कोई भी सिरप जो इंसानों की कफ के लिए इस्तेमाल होता है आप वो खरीद के ला सकते हैं, जो आपको बआसानी किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल सके। 5 ml सिरप को 1 लीटर नीम गर्म पानी में मिक्स करके अपने बर्ड्स के केज में 4 घंटों के लिए रखें, और 4 घंटे बाद उस महलूल को गिरा दें। इस अमल को 3 दिन तक दोहराते रहें। इंशाल्लाह आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अगर आपके बर्ड्स 3 दिन में ठीक ना हुए तो इस कोर्स को 5 दिन करवाएं, या इसके अलावा 7 दिन तक जारी रखें। 7 दिन से ज़्यादा कोई भी मेडिसिन अपने बर्ड्स को रेगुलर ना दें। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और आपसे इसको बहुत फ़ायदा होगा। अगर आपको पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, लाइक करें, और बर्ड से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट्स में ज़रूर मेंशन करें। नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो उनको मिल सके। बाकी दुआओं में याद रखें, अपना और अपने बर्ड्स का अच्छे तरीके से ख्याल रखें ताकि आपको बर्ड्स रिलेटेड किसी किस्म का नुकसान ना हो और आपका शौक कायम व दायम रहे। अल्लाह हाफिज़।